बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मिर्ज़ा परदेसी के चैनल पे खुशामदीद। उम्मीद करता हूँ तमाम दोस्त जो है वो खैरियत से होंगे, खुश होंगे, शाद होंगे। मेरी दुआ है अल्लाह पाक आप सबको इसी तरह खुश रखे, आमीन। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले मैं आप तमाम दोस्तों से हमेशा की तरह रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, अगर आप अपने साथ असला कैरी करना चाहते हैं और आप फिज़िकली मेंटली फिट नहीं हैं, एंग्ज़ायटी, हाई ब्लड प्रेशर, डिप्रेशन का आपको मसला है और आपको अपने गुस्से पे भी कंट्रोल नहीं है, तो आप अपने साथ वेपन बिल्कुल भी कैरी नहीं करेंगे, घर में भी नहीं रखेंगे। ये आपके लिए सेफ नहीं है। प्यारे दोस्तों, ये बड़े प्यारे भाई हैं, उन्होंने एक लंबा चौड़ा सा मैसेज किया है, कमेंट किया है वीडियो के ऊपर, तो उनको जो है वो थोड़ा-सा जवाब देंगे। ये प्यारे भाई फरमा रहे हैं कि मैं बेस्ड वीडियो मेरी होती है रशियन वेपन्स के खिलाफ होती है और बेस्ड इस लिहाज से कि अमेरिकन वेपन्स को मैं फ़ेवर देता हूँ। तो प्यारे भाई, बात में वज़न हो तो इतनी लंबी चौड़ी जो क्या कहते हैं कमेंट करने की ज़रूरत नहीं होती। जिस तरह मैं आपको बता देता हूँ कि जब यूएस और रशियंस ने वेपन्स की रेस लगी थी, कोल्ड वॉर जिसे कहा जाता है, अमेरिका ने ये कोल्ड वॉर जीती थी। आपके जो सोवियत यूनियन के इन्वेड किया हुआ था उन्होंने अफ़गानिस्तान को, पाकिस्तान की फ़ौज के ज़रिए अमेरिकन्स ने उनकी पिटाई करवाई थी। नॉट नॉट ओनली दैट, जब ये टूटा, इसके बाद पिटाई के बाद ये टूटा कुछ सालों बाद, तो आपके जो रशियंस हैं, आपके सोवियत यूनियन, 15 मुल्क बने थे, वो अमेरिका अमेरिका की पिटाई की वजह से हुआ था। तो ये हार गए थे इनके मिसाइल टेक्नोलॉजी में, फाइटर जेट्स की टेक्नोलॉजी में, वेपन्स की टेक्नोलॉजी में। आपकी जो AK-47 है, मैं बार-बार कह रहा हूँ भाई, आप भी तो फ़ेवर कर रहे हैं यहाँ पे रशियंस को, आप भी तो उनकी साइड ले रहे हैं। भाई उस बंदे ने कॉपी की थी STG-44, ठीक है जी? 44 कैलिबर में, 44 बोर कह लें जिसे, उसे 44 कहा जाता है, थोड़ा-सा फ़र्क होता है वैसे। ये उसका जर्मन जो राइफ़ल थी उसको कॉपी किया था और आपने ये AK-47 बनाई थी। दूसरी तरफ जो अमेरिकन एम फ़ोर्स, अमेरिकन वेपन्स थे, ये खुद यूजिन स्टोनर जो है उन्होंने खुद इसको बनाया था। उन्होंने इन्वेंट किया था कि ये कहीं से कॉपी नहीं की थी उन्होंने, ठीक है जी? तो वेपन्स जितनी भी चीज़ें थी, अमेरिकन्स जो थे जब कोल्ड वॉर जीते थे, हर एक में उन्होंने बेहतर चीज़ें बनाई थी और सोवियत यूनियन ने उसको हरा दिया था कोल्ड वॉर में। नाउ आपने मेरे बारे में कहा कि मैं कोई स्पेशलिस्ट नहीं हूँ, इंस्ट्रक्टर नहीं हूँ, कोई मतलब सिक्योरिटी गार्ड नहीं हूँ, पता नहीं इस तरह कुछ आपने लिखा था भाई। आपके जो है ना पाकिस्तान में पुलिस है, आर्मी है, जितने भी उनके वेपन्स, मैं खुद चूँकि वहीं पे रहा हूँ, वहीं का हूँ, मुझे पता है उनके पास कौन से वेपन्स होते हैं, कितनी उनकी जो होते हैं ट्रेनिंग होती है, कौन-सी उन्होंने ड्रिल्स की होती हैं, ठीक है? 2 हफ्ते पहले बहुत अफ़सोसनाक वाक़या हुआ है। क्या हुआ है उनके साथ, मिलिटेंट्स ने क्या किया बलूचिस्तान में। तो ये हालात हैं सिक्योरिटी वालों के, लॉ एनफोर्समेंट के जो इदारे हैं, ये होती है इनके। ये तो चलो पुलिस वाले थे, आर्मी वालों के साथ भी बहुत बुरा होता है वहाँ पे बलूचिस्तान की स्टेट में। लैक ऑफ वेपन्स मैं तो कहूँगा, चाइनीज़ टाइप इस्तेमाल करते हैं, जी3 इस्तेमाल करते हैं। जी3 बहुत अच्छी गन है, लेकिन ये टैक्टिकल गुरिल्ला वार है, इसके लिए आपको M4s चाहिए होती हैं, M4 A1 जो राइफल्स हैं, वो गुरिल्ला वार कर रहे हैं हमारे मुल्क के खिलाफ, हमारे साथ जो बलोची हैं, जो भी वहाँ पे मिलिटेंट्स हैं। तो ये तो हाल है, ठीक है जी, सिक्योरिटी वालों का। तो एनएसपी एनएसपी कह के वो जो वीडियो शुरू करते हैं, वो बंदा समझता है कि यार पता नहीं क्या सेफ्टी प्रिकॉशंस जैसे कहा जाता है, ये पता नहीं कितना पढ़ा लिखा, पता नहीं कितना एलीट क्लास बंदा है, क्या एलीट का बंदा है ये, पाकिस्तान में जो एलीट होती है। अक्सर ये बातें वो करता है, वो एसएसजी, वो लंडे का रस्तू जो है, ठीक है जी, वो इस तरह की बातें वीडियोज़ में आके करता है। मैं यूएस आर्मी जॉइन मैंने रजिस्ट्रेशन करवाई थी, लेकिन मैंने उनको जॉइन नहीं किया था। मुझे अल्लाह की ज़ात पे पूरा यकीन था कि मैंने वो जॉइन कर लेनी थी, लेकिन समहाउ फैमिली की वजह से उन्होंने मुझे नहीं किया। मुझे एक चीज़ थी, क्योंकि वहाँ पे इराक में जंग थी, अफ़गानिस्तान में जंग थी। मुझे पता था अगर जॉइन मैंने कर ली और मैंने हो जाना था, मुझे अपने आप पे यकीन था, अपनी अल्लाह ताला की ज़ात पे यकीन था। मुझे पता था ये डिप्लॉय करेंगे मुझे वहाँ पे, तो मैं नहीं चाहता कि ऐसी कैसी मुसलमान कंट्री में मुझे ये डिप्लॉय किया जाए। डिप्लॉय के जो लाखों की तादाद में इन्होंने अपनी आर्मी जो है डिप्लॉय की हुई थी, तो उसकी वजह से मैंने जॉइन नहीं किया। तो अभी तो खैर एज नहीं है, अभी नहीं लेंगे, जिस एज के हिस्से में मैं हूँ, अभी तो वो लेंगे भी नहीं। नाउ गन स्मिथिंग मैंने सीखी है, ठीक है जी भाई। गन स्मिथिंग स्पेशलिस्ट हूँ एआर का, कोई भी एक-एक पुर्ज़ा जो है उसका आप नाम पूछ लें मुझसे, या जो भी आपको इश्यू है, मैं देख के उसको बता दूँगा कि इसको ये इश्यू है वेपन्स को।
नाउ पता क्या बात है दोस्तों, हमारे एक ट्रेंड बना हुआ है पाकिस्तान में। तो ट्रेंड ये है कि जो जिन साहब से उनकी हैसियत नहीं होती किसी चीज़ को तक पहुँचने की, उनका मेयार इतना नहीं होता कि उस चीज़ तक पहुँच सके, वो कहते हैं नहीं वो तो है ही एवें ही है, खराब है, ये है वो। और जो बेसिक जो होता है या जो भी वायरल चीज़ होती है वहाँ पे, ठीक है, उसको प्रमोट किया जाता है कि वो यार ये बहुत अच्छी चीज़ है, ये बहुत दिस एंड दैट एंड यही हाल है वहाँ पे। जो लोकल AK-47s हैं, जो कि अभी मैं आपको वीडियो में ही बताऊँगा उनका क्या हाल है। उनको प्रमोट किया जाता है, सस्ती मिल जाती है, बजट फ्रेंडली वेपन है, और कहा जाता है ओए ओए यार ये अब सारे खरीद रहे हैं, यही बेस्ट है। वही मैं अक्सर अपनी वीडियो में कहता हूँ ना, कुएँ के मेंढक वाला हिसाब है। वहाँ पे लोगों को इतना ज़्यादा पता ही नहीं आता कि इतनी ज़्यादा इम्पोर्टेड वेपन्स और इतनी ज़्यादा इम्पोर्टेड वैरायटी जो है वहाँ पे अवेलेबल है। आपके बड़े शहरों में, पेशावर में चले जाएँ, पेशावर की बात करते हैं, कमाल की चीज़ें हैं उनके पास, मिलियंस में उनके प्राइसेज़ हैं। लेकिन फिर भी बंदे जो हैं वही कहते हैं नहीं यार पाकिस्तान वो जो दर्रे की चीज़ है ना, वो ये है एंड दैट्स, और सारी ज़िंदगी खुद हमने चीज़ें इस्तेमाल की हैं। वो 44 कैलिबर में AK-47 रखी हुई थी मैंने, TT-30 मैंने रखे हुए थे, 2 रखे हुए थे बल्कि, तो वहीं से यहाँ तक पहुँचे हैं। फैक्ट के ऊपर मैं आपको बात बताता हूँ, रियलिटी बताता हूँ कि ये रियलिटी है। मैं साइड नहीं ले रहा होता। उन चीज़ों से गुज़र के यहाँ तक पहुँचे और बता रहे हैं भाई ग्लॉक बहुत अच्छा पिस्टल है, कैनिक के पिस्टल बहुत अच्छे हैं, TT-30 से बेहतर पिस्टल हैं। ग्लॉक किंग ऑफ पिस्टल्स कह सकते हैं उसे। 1911 अमेरिकन जो है कमांडो, क्या एक खूबसूरत पिस्टल है। आई थिंक 45 कैलिबर में वो होता है ज़्यादातर, 9 में भी मिल जाता है। इन चीज़ों से गुज़र कर आप जो है इनको देख के परख के जो है आपको बताया जाता है कि यार ये चीज़ सही है, ये चीज़ नहीं ठीक। अब पाकिस्तान की जो है आपकी फ़ेवरेट AK-47 उसकी वीडियो दिखा देता हूँ मैं आपको, आप ये वीडियो देखें। जी दोस्तों, आपने ये वीडियो देखी होगी। ये चाचा खटक साहब जो हैं हमारे पेशावर के, उनकी ये वीडियो है, ये वहाँ से मैंने उनका क्लिप लिया है। अब ये शूटर जो जो मार रहा है टारगेट को, वो टारगेट जो है वो तकरीबन 35 से 40 फीट की दूरी पे है, व्हिच इज़ 10 टू 15 यार्ड्स बन जाता है। गन जो इन्होंने AK-47 वही सेगा 308 की कॉपी रेप्लिका बना वो पाकिस्तान की जो बनी हुई है वो है, खुद बता रहे हैं चाचा खटक साहब जो है, और एमओ का भी बता रहे हैं ये POF की एमओ है। गोली को देखें आप, वो शूटर मार कहाँ रहा है और गोली कहाँ जा रही है। और अगर आप गौर से देखें, अगर जो टारगेट शूटिंग करते हैं उनको पता होगा, फ्लायर एक टर्म हम यूज़ करते हैं, जो गोली आगे पीछे निकल जाती है उसको हम फ्लायर कहते हैं। कितने ज़्यादा हर दूसरी जो शॉट है वो फ्लायर जा रही है, ठीक है जी। बहुत अच्छी एमोज़ हैं, POF की पर्सनल एक्सपीरियंस है सारी ज़िंदगी में, आज तक मेरे हाथ में POF की गोली मिस नहीं हुई। हाँ, इंटरनेशनल लाइक जिस तरह अमेरिकन एमोज़ होती हैं उस तरह तो नहीं इनका स्टैंडर्ड, उस तरह ये प्रेशर नहीं देती हैं, उस तरह ये मतलब स्मोक भी बनाती हैं, ये थोड़ा बहुत कार्बन जो है बन जाता है आपकी राइफल में, उस तरह क्लीन शॉट नहीं होती। लेकिन बहुत ही अच्छी एमोज़ हैं बनिस्बत ये दर्रे-शर्रे के जो हाथ पे बनी होती हैं उनके। तो अब ये AK-47 है, प्लेटफ़ॉर्म तो AK-47 है। कितना ज़्यादा बैरल शेक कर रहा है, मैंने आपको बताया है, जो पिस्टन होता है लॉन्ग स्ट्रोक पिस्टन ऑपरेटिंग इसको कहते हैं कि को गन को हिला रहे हैं और देखें गोलियाँ कहाँ-कहाँ जाके लग रही हैं। यस, बैरल का भी कसूर होता है कि बैरल अगर अच्छे तरीके से ना बनाओ तो ये इस तरह जो है फ्लैश शॉट जाके लगते हैं। ये हाल है, ये कम से कम गन कम से कम 1.5 लाख रुपए की तो होगी पाकिस्तान में ये जो बनी हुई है। तो देखिए ये लेके आप जाएँगे और कहेंगे, अगर आप दुश्मनदार बंदे हैं और आपका दुश्मन आ गया तो आपकी क्या हालत होगी कि एक एक गन आप जिसने 1.5 लाख रुपए की आपने खरीदी है, वो 35 से 40 फीट पे टारगेट पे फायर नहीं मार रही। तो यार मैं कैसे प्रमोट कर सकता हूँ इस चीज़ को? आप मुझे जवाब दे दें। मैं तो कहूँगा कि यार ये चीज़ें नहीं ठीक हैं यार, हम गुज़र के आए हैं, हमारे हाथों पे ये चीज़ें हुई हैं, हमें तो पता है, खुदा की कसम उठा के कहता हूँ, मुझे पता है ये पाकिस्तानी असला इस तरह करता है, ये जिस तरह ये हो रहा है। पाकिस्तानी गोलियाँ भी करती हैं, असला भी करता है। जब अमेरिका में आया भी नहीं था, मूव भी नहीं हुआ था, तब का हमें पता है, क्योंकि हमने ये चीज़ें अपने हाथों से ये करके देखी हुई हैं, जिस तरह ये वीडियो में हो रहा है। वीडियो नहीं, आप गौर से देखें गोलियाँ कहाँ पे लग रही हैं। और मैं माशाल्लाह रेंज में गया हुआ था और 100-100 यार्ड पे जो है मैंने खड़े होके मारे हैं, तो वो खड़े होने की इजाज़त नहीं थी वहाँ पे। तो जो वीडियो मैंने कल परसों वीडियो डाली थी रेंज की, उसमें जो है वो बैठ के 100-100 यार्ड पे ठीक है जी, 300 फीट बनता है।
یقین کریں ایک راؤنڈ جو ہے نا وہ آگے پیچھے نہیں لگتا، ٹھک جا کے لگتا تھا پلیٹ کے اوپر. 223 ہے بلکہ، اور 308، او بھائی 308، ہزار یارڈ تک آپ اس کو لے جاتے ہیں. 308 کی جو رینج ہے 7.62/51 نیٹو بھی جسے کہا جاتا ہے، 62,000 PSI کا پریشر دیتی ہے وہ گولی آپ کو چیمبر کے اندر، جو سلگ کو جا کے پھینکتا ہے آگے. اس گولی کو 35 سے 40 فیٹ تک جو ہے وہ ٹارگٹ ہٹ نہیں ہو رہا اس گولی سے، اس ویپن کے ذریعے. اس لیے ان چیزوں کو دیکھ کے جو ہے، ان چیزوں کو ایکسپیرینس کر کے میں خلاف ہوں یہ AK-47 ان ساری چیزوں کے، اور پاک میڈ میں. اور چاچا ہٹک آپ کو پتہ ہے، وہ تو انہوں نے تو بیڑا اٹھایا ہوا ہے، انہوں نے کہنا پاکستان یہی چیزوں کو پروموٹ کرنا ہے. یہ جو خاص طور پہ خود ترکی کی ویپنز کے بڑے خلاف ہیں، انٹرنیشنل جو امپورٹڈ ویپنز ہیں ان کے بڑے خلاف ہیں. آج بھی دوستو یہی کہوں گا کہ یار ٹھیک ہے، اگر آپ نے امریکن نہیں خریدنے نہ خریدیں، آپ جرمن خرید لیں، آپ وہ چیک ریپبلک کے جو ہے CZ کمپنی چیک ریپبلک کی ان کے خرید لیں، آسٹریا کے خرید لیں. بلاک آسٹریا کا، امریکہ کا تو نہیں ہے، نہ خریدیں آپ. 1911 اسمتھ اینڈ ولسن نہ خریدیں آپ، بلاک خرید لیں کوئی. سو آلویز اپنی سیفٹی کے لیے، اگر ڈیفینسو پرپزز کے لیے بھی آپ نے خریدنا ہے، یقین کریں پلیز. اور 1.5 لاکھ کی آپ نے گن لینی ہے، یا 1.5 لاکھ اور ڈال کے 3-4 لاکھ کی اچھی سی امپورٹڈ ویپن، یورپین ویپن خریدیں، امریکن ویپنس خریدیں. یہی کہتا ہوں کہ اچھی چیز خریدیں، اپنا معیار جو ہے بڑھائیں، اپنے معیار بڑھائیں، جو اچھی چیزیں خریدا کریں. تو امید کرتا ہوں آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی. مرزا پردیسی کو اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے. آپ کو اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.